Continuing with the story where I had ended in my previous clip. Now, as I had told you before, the child was attracted by many things. What were they? First, she was attracted to have, he had a wish to have barfi, a sweet, that he longed too much for a long time. Then he wanted to have a garland made of gulmohar flowers. Then he wanted to have balloons, colorful balloons as made up of having all the colors of a rainbow. Then he was charmed to view a snake charmer, all right. And then at last also he wanted to swing in a roundabout. So this request, the last request of his, he had demanded in a loud voice to his parents, but there was no reply. He turned to look at his parents, they were not there ahead of him. He turned to look on either side, they were not there. He looked behind, there was no sign of them, but there was no reply. So he turned to look at his parents. He looked here, he looked there, he looked in front, behind, besides him, but there was no sign of his parents. A full deep cry rose within his dry throat. Because the child was feeling very scared, all right, due to his fear, his throat had dried up. So a deep cry rose within his dry throat. He started crying. With a sudden jerk of body, he ran from where he stood, crying in fear. To jahan pe wo khada tha, wahan se wo bhagne laga, crying out in real fear. Mother, father, tears started rolling down his eyes, hot and fierce. His flushed face was convulsed with fear. Uske face mein dar nazar aa raha tha. Panic stricken, he ran to one side first, then to another side, hither and thither in direction, knowing not where to go. So he was panic stricken. He was looking here, he was looking there in all direction, not knowing where to go. But he was still shouting out, mother and father. He wailed, he cried with pain. His yellow turban came untied, and his clothes, uske jo yellow turban wo jo pehna tha, all right, wo untied ho chuka tha. Then uske body dar ke mare shake hone ki wajah se uske clothes muddy ho chuke the. Having run to and fro in a rage of running for a while, gusse mein idhar udhar wo bhagta phira apne parents ko dhoondne mein, bahut der tak bhag chuka tha. Out of that feeling of being defeated, उसके जो cries थे अब sobs में convert हो चुके थे. जब वो रो रहा था पहले, अब वो सिसकियाँ भरने लगा. At little distance on the green grass, he could see through his filmy eyes men and women talking. तो वो जहाँ खड़ा था उससे कुछ दूरी पर green grass पर बहुत सारे लोग men women बैठे थे, but he couldn't see them properly because his eyes had become filmy, because his eyes were covered with tears. He couldn't see properly through them. He tried to look intently among the patches of the bright yellow. अब वो एक ही जगह खड़े खड़े दूर दूर तक vicinity, जहाँ तक उसकी observation power उसको allow कर रही थी, वहाँ वहाँ वो देख रहा था कि उसके parents कहीं मिल जाए. Among the patches of bright yellow clothes, मतलब बहुत सारे लोग एक साथ थे तो लग रहा था जगह जगह पे patches of young of yellow color ke clothes the, but there was no sign of his father and mother among the people. Un logon mein se kahin bhi usko apne mummy papa nazar nahi aaye. Who seemed to laugh and talk just for the sake of laughing. Aur wo sare log jisko wo dekh rahe the ye soch mein, ye wish mein ki unme se unko apne mummy papa dikhai de, these people were just laughing and talking just because they had to laugh and talk without reason, but he could not find his parents. Now he ran quickly again, this time to a shrine to which people seemed to be crowding. अब वो भागते भागते ये बच्चा किसके सामने आके रुका, एक श्राइन और एक मूर्ति के सामने, जहाँ पे जिसके सामने बहुत सारे लोग क्राउडेड थे. Every little inch of space there was congested with men. उस श्राइन के सामने, उस मूर्ति के सामने थोड़ी सी भी इंच ऑफ स्पेस थी वो भी खाली नहीं थी, वहाँ पर भी लोग खड़े थे कंजस्टेड होके. फिर भी वो उन लोगों के लेग्स के भीतर, लेग्स के अंदर से गुजरते हुए, जोर जोर से सिसकियाँ लेते हुए
वो मदर फादर चिल्ला रहा था. नियर द एंट्रेंस ऑफ द टेम्पल, जैसे ही टेम्पल के एंट्रेंस में आया तो हाउएवर द क्राउड बिकेम वेरी थिक. अब एंट्रेंस पे आते ही क्राउड और थिक हो गया. मैन जौसे लोग एक दूसरे को धक्का दे रहे थे आगे बढ़ने के लिए. हैवी मैन विद फ्लैशिंग मर्डरस आइज, मतलब फिजिकली फिट एंड फाइन बल्की पीपल जो मर्डरस लुक्स दे रहे थे अगर कोई उनको धक्का दे रहा हो पीछे से. विद हेफ्टी शोल्डर्स विद ब्रॉडन, हेफ्टी मीन्स विद लॉट्स ऑफ फैट इन इट एंड शोल्डर. ऐसे लोग नेचुरली, ऐसे हैवी लोग फिजिकली फिट एंड फाइन और राइट, ऐसे ही लोग दूसरों को जौसल करते हुए धक्का देते हुए आगे बढ़ सकते हैं. और बढ़ते बढ़ते टेम्पल के पास आ चुके थे. द पुअर चाइल्ड स्ट्रगल टू थ्रस्ट अवे बिटवीन देयर फीट, ऐसे लोगों के पाँव के बीच में से जाने की कोशिश कर रहा था. नॉक टू एंड फ्रो, कभी इस पाँव से वो धक्का खा रहा था, उस पाँव से धक्का खा रहा था. बिकॉज ये लोग जो थे वो हैवी थे और ब्रूटली एक दूसरे को मारते पीटते हुए धक्का देते हुए आगे बढ़ रहे थे. तो ऐसे लोगों की ब्रूटल मूवमेंट्स पाँव से वो बच्चा इधर उधर धक्का खा रहा था और उसको पेन भी हो रही थी. बट ही डिडंट माइंड, ही वॉज बींग ट्रैम्पल्ड अंडर फुट. और हो सकता है वो ट्रैम्पल्ड हो जाता, वो कुचल दिया जाता उनके ही लेग्स के नीचे. हैड ही नॉट श्रीक्ड एट द हाईएस्ट पिच ऑफ हिज वॉइस, अगर वो जोर से नहीं चिल्लाता मदर फादर. अ मैन इन द सर्जिंग क्राउड हर्ड हिज क्राई एंड स्टूपिंग विद ग्रेट डिफिकल्टी लिफ्टेड हिम अप इन हिज आर्म. अब उसी भीड़ में, उसी सर्जिंग क्राउड में फुल ऑफ हैवी पीपल मस्कुलर मैन, उनमें से एक आदमी ने उस बच्चे की आवाज़ सुनी. वो नीचे झुका क्योंकि वो बच्चा छोटे हाइट में छोटा था, बिकॉज विद लिटिल बॉय कंपेयर टू दोज टॉल हेफ्टी मैन. तो वो नीचे झुक कर विद मच डिफिकल्टीज उस आदमी ने क्या किया, उस चाइल्ड को अपने आर्म्स में लिया, गोदी में लिया. हाउ डिड यू गेट हियर चाइल्ड, और सरप्राइज होकर उसने चाइल्ड से पूछा कि वो इस भीड़ में कैसे आया. हूज बेबी आर यू, आप किसके बच्चे हो. द मैन आस्क्ड एज ही स्टर्ड क्लियर ऑफ द मॉन, जैसे जैसे वो भीड़ को चीरता हुआ उस बच्चे को गोदी में लेते हुए आगे बढ़ता गया, उस आदमी ने उस बच्चे से पूछा कि इस भीड़ में आप कैसे आए. द चाइल्ड, आप किसके बच्चे हो, किसके बेबी हो. द चाइल्ड वेप्ट मोर बिटरली देन एवर नाउ एंड ओनली, बट वो बच्चा और भी ज़्यादा रोने लगा. ऑलराइट, और उसने वही एक ही चीज़ ही वॉज सेइंग दैट आई वॉन्ट माई मदर, आई वॉन्ट माई फादर, दैट ही वॉन्टेड हिज मदर एंड फादर. द मैन ट्राइड टू सूद हिम बाई टेकिंग हिम टू द राउंड अबाउट, वो मैन जिसने उस बच्चे को बचाया था उसको सूद करने के लिए थोड़ा बहुत उसको सहलाते हुए उसने उसी राउंड अबाउट में ले गया जहाँ पे वो पहले चढ़ना चाहता था. विल यू हैव अ राइड ऑन द हॉर्स, उसने पूछा कि क्या वो चाइल्ड हॉर्स पे राइड करना चाहता है. ही जनरली आस्क्ड एज अप्रोच द रिंग, तो जैसे जैसे वो रिंग को अप्रोच कर रहा था. द चाइल्ड थ्रोट टोर इनटू अ थाउजेंड श्रील सॉब्स एंड ही ओनली शाउटेड, उस बच्चे के थ्रोट में से सिर्फ जोर जोर से सिसकियां भरते हुए आंसुओं से भरे हुए आवाज़ आ रही थी और वो एक ही चीज़ चिल्ला रहा था, आई वॉन्ट माई मदर, आई वॉन्ट माई फादर. तो उस चाइल्ड ने क्या डिमांड कर रहा था, वो क्या विश कर रहा था कि उसको उसकी मम्मी पापा चाहिए. द मैन देन हेडेड टुवर्ड्स द प्लेस वेयर द स्नेक चार्मर स्टिल प्लेड ऑन द, फिर वो आदमी कहाँ ले गया, उस स्नेक चार्मर के पास. वही स्नेक चार्मर जो अभी भी फ्लूट बजा रहा था और वो कोबरा उसके फ्लूट को सुनते सुनते स्वे कर रहा था. इसी स्नेक चार्मर को वो सुनना चाहता था पहले जब उसके पेरेंट्स उसके पास थे. अब क्या हुआ देखते हैं. लिसन टू दैट नाइस म्यूजिक चाइल्ड, ही प्लीडेड, तो उस मैन ने उस चाइल्ड से कहा, प्लीड किया कि वॉन्ट टू लिसन टू दैट म्यूजिक. बट द चाइल्ड शट हिज ईयर्स विद हिज फिंगर्स एंड शाउटेड हिज डबल पिच स्ट्रेन, बट द चाइल्ड ही जस्ट शट हिज ईयर्स एंड फिंगर्स और वो जोर से और चीखने लगा दैट ही वॉन्टेड हिज मदर एंड दैट ही वॉन्टेड हिज फादर. द मैन टुक हिम नियर द बैलून सिंगिंग द ब्राइट कलर्स ऑफ द बैलून्स वुड डिस्ट्रैक्ट द चाइल्ड अटेंशन एंड क्वाइटन हिम, उस आदमी ने फिर उस बच्चे को कहाँ ले गया, उस बैलून्स के पास जो पहले वो खरीदना चाहता था. आपको याद होगा वो सोचा कि वो बैलून को देख के चाइल्ड की अटेंशन थोड़ी बहुत डिस्ट्रैक्ट हो जाएगी और थोड़ी देर के लिए वो चुप हो जाएगा. वुड यू लाइक अ रेनबो कलर्ड बैलून,
तो उसने चाइल्ड से पूछा, आपको रेनबो कलर्ड बैलून चाहिए? ही पर्सनली सेड द चाइल्ड टर्न्ड हिज आइज फ्रॉम द फ्लाइंग बैलून्स एंड जस्ट सॉ, उस बच्चे ने उस बैलून्स की तरफ देखा भी नहीं, ऑलराइट, एंड वापस वो सॉब्ड करने लगा और बोलने लगा सिसकिया भरते हुए, रोते हुए, दैट आई वॉन्ट माई मदर, आई वॉन्ट माई फादर. द मैन स्टिल ट्राइंग टू मेक द चाइल्ड हैप्पी बोर्ड हिम टू द गेट विद द फ्लावर सेलर सैट, लुक, कैन यू स्मेल दोज नाइस फ्लावर्स चाइल्ड. फिर वो मैन उस चाइल्ड को हैप्पी करने के लिए फ्लावर सेलर के पास ले आया, ऑलराइट, और उसने उस चाइल्ड को कहा, कि लुक, कैन यू स्मेल दोज नाइस फ्लावर्स चाइल्ड. उसने चाइल्ड से पूछा, क्या आप इन फ्लावर्स की जो अच्छी जो स्मेल है आप सूंघ पा रहे हो? वुड यू लाइक अ गार्लैंड टू पुट अराउंड योर नेक? तो उस मैन ने उस चाइल्ड से पूछा कि क्या उसे गार्लैंड चाहिए, इस गुलमोहर फ्लावर के माला चाहिए जो वो अपने गले में डालना चाहता है. द चाइल्ड टर्न्ड हिज नोज अवे फ्रॉम द बास्केट. चाइल्ड ने अपनी नोज उस बास्केट से हटा दिया ताकि उसको स्मेल ही ना आए. एंड अगेन ही स्टार्टेड सॉबिंग सेइंग दैट ही वॉन्टेड हिज मदर, ही वॉन्टेड हिज फादर. थिंकिंग टू ह्यूमर इज डिसकॉन्सोलेट चार्ज बाई अ गिफ्ट ऑफ स्वीट, द मैन टुक हिम टू द काउंटर ऑफ द स्वीट शॉप. तो उस आदमी ने वापस उसको थोड़ा उसकी माइंड को चेंज करने के लिए ताकि वो अट्रैक्ट हो जाए स्वीट्स को देखते हुए, तो उस आदमी ने उसको उस काउंटर में ले गया स्वीट शॉप के, जहाँ वो पहले जब अपने पेरेंट्स के साथ था बर्फ़ी खाना चाहता था. और स्वीट्स वुड यू लाइक चाइल्ड, तो उसने पूछा उस चाइल्ड से कि उसको कौन सी स्वीट्स खाना है. द चाइल्ड टर्न्ड हिज फेस फ्रॉम द स्वीट शॉप. उस चाइल्ड ने अपना फेस उस स्वीट शॉप से हटा दिया और फिर वो वापस वही सिसकिया भरते हुए बोलने लगा, आई वॉन्ट माई फादर, आई वॉन्ट माई मदर. सो वॉट डज द स्टोरी टेल यू चिल्ड्रेन? दैट द रिलेशनशिप, द लविंग रिलेशनशिप बिटवीन अ चाइल्ड एंड हिज पेरेंट्स, कि एक बच्चे को बच्चे के लव फॉर हिज पेरेंट्स को बताया गया है, कि जब उस बच्चे को लगा कि उसके पेरेंट्स ही उसके पास नहीं है, तो जितने और भी जो सारे विशेस उसके डिज़ायर्स मन में थे वो सारे फीके पड़ गए. बिकॉज फॉर हिम इन दिस वर्ल्ड हिज पेरेंट्स वे द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, यू कैन से द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पीपल. सो थैंक यू चिल्ड्रन, स्टे सेफ, टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ.